स्नैपचैट में मैसेज का फर्स्ट नोटिफिकेशन का साउंड तो आता है, बट जो सेकंड नोटिफिकेशन आता है उसके बाद उसका साउंड नहीं आता। तो इसको ऑन करने के लिए हमको सिंपली स्नैपचैट की ऐप इन्फॉर्मेशन में जाना होगा। एंड जैसा मैं अभी कर रहा हूँ आप देखते जाइए, यहाँ पे आपको मैनेज नोटिफिकेशन में जाना होगा। ये देखिए ऑप्शन, मैनेज नोटिफिकेशन में क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे होगा क्वाइट नोटिफिकेशन का ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्वाइट नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे आप। और यहाँ पे नीचे ऑप्शन है रिंगटोन का, यहाँ पे रिंगटोन आपका नन सेट होगा। आपको यहाँ पे कोई भी रिंगटोन सेट कर लेना है नन को हटाकर। तो यहाँ पे मैं नन को हटा के सेट कर लेता हूँ डिफ़ॉल्ट को। अब आप उसको सेव करने के बाद आप अपने चैट में देखेंगे आपका हर चैट का नोटिफिकेशन आएगा, हर मैसेज का नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।